बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लाहीम आज की वीडियो में आपको बताएंगे गर्मी के रोज़ों के लिए आसान टिप्स यानी रमज़ान में जिसम में पानी की कमी दूर करने के आसान तरीके सख्त गर्मी में रोज़े रखने के बायस जिसम में पानी की कमी हो जाती है जिसके लिए सहर अफ्तार में पानी का इस्तेमाल बढ़ा देना चाहिए पानी दूध दही और फलों के रस का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें शहरी खाने के लिए जल्दी उठें ताकि वक्त की कमी होने की वजह से बेसब्री और जल्दी जल्दी में शहरी ना खाना पड़े शहरी से पहले ही थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहें पूरे दिन जिसम में पानी की कमी ना हो इसलिए शहरी में दो या तीन गिलास पानी वक्फा वक्फा से लाजमी पिएं। रमज़ान के महीने में कोल्ड ड्रिंक से दूर रहें क्योंकि इसके इस्तेमाल से आपके वजन में इजाफा हो सकता है शहरी के वक्त शहरी में रोटी और दही का इस्तेमाल जरूर करें सब्ज़ इलायची के दो दाने चबाकर खाने से भी प्यास की शिद्दत से बचा जा सकता है इसलिए सब्ज इलायची का इस्तेमाल भी करें ऐसी गजाओं का इस्तेमाल करें जिनमें पानी की मकदार ज़्यादा हो जैसे तरबूज खरबूजा खीरा वगैरह रोजे की हालत में जहर की नमाज के बाद कुछ देर आराम ज़रूर करें और कोशिश करें बाहर गर्मी में ना निकलें अवतार के वक्त एक साथ दो तीन गिलास पानी ना पिए बल्कि खाने के साथ साथ कुछ वक्फा से पानी पिए क्योंकि अवतार के वक्त हमें पानी से ज़्यादा खुराक की ज़रूरत होती है पानी तो बाद में भी पी सकते हैं बस वकफ़ा वकफा से पिए जी भर के रोज़ा खोलने के लिए दो दद खजूरें और आधा गिलास पानी काफ़ी है आप सुकून से नमाज अदा करें और बाद में खाना खाएं। नमाज तरावी या दूसरी इबादत के वक्त पानी की बोतल अपने हमरा रखें और थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहें इससे जिस्म में पानी की कमी नहीं होगी और आपकी जिल्द भी चमकदार रहेगी उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो अपने रिलेटिव को व्हाट्सएप इंस्टाग्राम फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आंदा भी ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहें अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़